हेलो फ्रेंड्स, मैं स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल इन सर्च ऑफ टेस्ट पे, जहाँ आपको मिलती हैं अपने फेवरेट डिशेस की रेसिपीज़ और उनको बनाने के आसान तरीके। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक बहुत ही सिंपल और हर घर में पसंद की जाने वाली अदरक की चाय। ज़्यादातर हम सबके दिन की शुरुआत चाय पीकर ही होती है, लेकिन अगर आप अपने दिन की शुरुआत अदरक की चाय से करेंगे तो आपको स्वाद के साथ साथ सेहत के भी फ़ायदे मिलेंगे। अदरक की चाय ज़्यादातर ठंड में पी जाती है क्योंकि ये ठंडक में होने वाली सर्दी ज़ुकाम और गले के दर्द से भी हमें राहत पहुँचाती है। तो आइए अब जान लेते हैं कि अदरक की चाय के लिए हमने कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। 3 कप अदरक की चाय बनाने के लिए हम यहाँ लेंगे 2 कप टोन मिल्क, 1 कप पानी, आधा इंच ग्रेटेड अदरक, 3 हरी इलायची, 4 लौंग, 3 टीस्पून चीनी और 3 से 4 टीस्पून चाय की पत्ती। अदरक की चाय बनाने के लिए हम एक चाय का बर्तन लेंगे। अब इसमें हम 2 कप दूध ऐड करेंगे। आप जिस कप में चाय पीते हो उसी कप से नापकर आप 2 कप दूध ऐड कर दें। मैंने यहाँ टोन मिल्क लिया है, आप चाहें तो फुल फैट मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसी कप से नापते हुए हम 1 कप पानी ऐड करेंगे। अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे और मीडियम फ्लेम पर दूध को एक बॉयल आने तक पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध बॉयल हो गया है। अब हम फ्लेम को लो पर कर देंगे। इसके बाद हम इसमें चाय की पत्ती ऐड कर देंगे और अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। आप चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और आप चाय लाइट या स्ट्रॉन्ग जैसी पीना पसंद करते हैं उसी हिसाब से आप चाय की पत्ती भी कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ग्रेटेड अदरक ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें लौंग और हरी इलायची भी ऐड कर देंगे और अब हम चाय को लो फ्लेम पर एक अच्छा रंग आने तक पका लेंगे। चाय को लो फ्लेम पर पकते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। चाय में अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसको छानकर कप में निकाल लेंगे। तो देखिए दोस्तों, अदरक की चाय बनकर तैयार है। चाय से बहुत ही अच्छी अदरक और लौंग इलायची की खुशबू आ रही है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे अपनी किसी भी मनपसंद स्नैक के साथ एंजॉय करें। आपको अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें।